आज की इस वीडियो में हम खांसी से राहत दिलाने वाली आयुर्वेदिक दवाइयों के बारे में जानेंगे। 375 मिलीग्राम फुलाया हुआ सुहागा शहद के साथ रात में लेने से या मुनक्के और मिश्री को मुंह में रखकर चूसने से खांसी में लाभ मिलता है। 1 ग्राम हल्दी के पाउडर को 1 चम्मच शहद में मिलाकर लेने से भी सूखी खांसी में फायदा मिलता है। 5 ग्राम अनार की सूखी छाल बारीक कूटकर छानकर उसमें थोड़ा सा कपूर मिलाएं। यह चूर्ण दिन में 2 बार पानी के साथ मिलाकर पीने से खांसी मिटती है। सौंफ और मिश्री का चूर्ण मुंह में रखने से रह कर होने वाली गर्मी की खांसी मिट जाती है। सूखी खांसी के उपचार के लिए एक छोटे से अदरक के टुकड़े को छील लें और उस पर थोड़ा सा नमक छिड़क कर चूस लें। 2 ग्राम काली मिर्च और 1 या 2 ग्राम मिश्री का चूर्ण या शीतोपलादी चूर्ण 1 ग्राम दिन में 3 बार शहद के साथ चाटने से खांसी में लाभ होता है। नींबू के रस में 2 चम्मच ग्लिसरीन और 2 चम्मच शहद मिलाकर मिश्रण बना लें और रोजाना इस मिश्रण का 1 चम्मच सेवन करने से खांसी से काफी राहत मिलेगी। मेहंदी के पत्तों के काढ़े से गरारे करना लाभदायक होता है। अदरक की चाय का सेवन करने से भी खांसी ठीक होने में फायदा मिलता है। लंबे समय तक इलायची चबाने से भी खांसी से राहत मिलती है। लौंग के सेवन से भी खांसी की उत्तेजना से काफी आराम मिलता है। लौंग का तेल, अदरक और लहसुन का मिश्रण बार बार होने वाली ऐसी खांसी से राहत दिलाता है जो कि दमा और ब्रोंकाइटिस के कारण पैदा हो जाती है। यह मिश्रण रात को सोने से पहले लें। तुलसी के पत्तों का सार, अदरक और शहद मिलाकर एक मिश्रण बना लें और ऐसी गंभीर खांसी के उपचार के लिए लें जो कि दमा और ब्रोंकाइटिस जैसी बीमारियों के कारण शुरू हुई है। सीने में बलगम के जमाव को दूर करने के लिए अंजीर बहुत ही फायदेमंद होती है और खांसी को मिटाने में काफी फायदेमंद होती है। अदरक को पानी में 10 से 15 मिनट के लिए उबाल लें और उसमें 1-2 चम्मच शुद्ध शहद मिलाकर दिन में 3 से 4 बार पिएं। ऐसा करने से आपका बलगम बाहर निकलता रहेगा और आपको खांसी में फायदा पहुंचेगा। तो यह थे कुछ आयुर्वेदिक उपचार जो खांसी से राहत दिलाने के लिए बेहद फायदेमंद होते हैं।